अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब लोग। आज मैं आया हुआ था एक कार्ट्रिज रिफ़िल करवाने के लिए एक शॉप पे। तो यहाँ पे मुझे एक एंटीक चीज़ नज़र आई है। ये देखें टाइपराइटर। ये भाई बता रहे हैं कि 70 साल पुराना ये टाइपराइटर है और जो इसे बनाने दे के गए हैं वो इन्हें जर्मनी में एग्ज़िबिशन पे लेके जाएंगे। आप ये देखें, खाली 10,000 रुपये इसके बनने के हैं। ये देखें मशीन, देखें आप, एंटीक चीज़। ये जर्मनी में जाएगी ये मशीन जो है। ये देखें पूरी जंग आलूद थी और ये इन्होंने बनाई है, काफ़ी हद तक बन चुकी है और अभी बनेगी और जर्मनी में जाएगी ये। और ये देखें टाइपराइटर की, क्या कहते हैं, सैंपल फर्स्ट जब टाइपराइटर्स बने थे ये इन भाई के पास है माशाल्लाह। ये देखें बनावट इसका, मतलब ये शो पीस की तरह है ये, मतलब सैंपल है। और वो रही वो मशीन।